हेलो दोस्तों, तो आज हम आ गए हैं नई वीडियो के साथ। सुबह के 7 बज रहे हैं और हम नए ब्लॉग के साथ आ गए हैं। पिछली बार मैंने आपको हरियाबू के फार्म का खेत दिखाया था। इस बार हम आपको हरियाबू के फार्म में जो गाय भैंस बंधे रहते हैं वो सब दिखाएंगे। तो ये तलिया मैंने पिछली वाली वीडियो में भी दिखाई है। यहाँ पर ट्रैक्टर खड़े रहते हैं और मैं अब आपको दिखाने जा रहा हूँ हरियाबू के फार्म की सारी गाय भैंसें। तो ये देखिए, ये हरिबाबू के फार्म की सारी गाय भैंसें हैं और यही आप यहाँ पे देख सकते हैं। कम से कम 50-60 गाय भैंसें हैं यहाँ पे, तो आधी आ रही हैं। और नीचे से ये मैं आपको पूरी दिखा सकता हूँ अगली वीडियो में। तब तक आपको इस वीडियो को लाइक और शेयर करना होगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये सुबह के 7 बज रहे हैं। काफ़ी सुंदर नज़ारा है इसमें। यहाँ पे काफ़ी सुंदर नज़ारा आ रहा है सुबह का। देखिए, सनराइज़ हो रहा है यहाँ पे अभी।